अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम इंजन के उन बेसिक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट को देखेंगे जो हर कार के बोनेट के अंदर होते हैं। ये नॉलेज आपको किसी भी धोखे से बचाएगा। बोनेट के अंदर की 90% प्रॉब्लम आप खुद पहचान सकते हो अगर पार्ट समझ आ जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें नंबर वन पे है इंजन ब्लॉक। ये इंजन का कोर पार्ट होता है। यहाँ सिलेंडर होता है जहाँ फ्यूल और हवा मिक्स होकर पावर जनरेट करती है। इंजन ब्लॉक हमेशा क्लीन और ड्राई होना चाहिए। ऑयल या कूलेंट लीक हो तो फ़ौरन चेक करवाना ज़रूरी है। नंबर सेकंड पे है इंजन ऑयल सिस्टम। इंजन ऑयल के बगैर इंजन कुछ ही मिनट में जाम हो सकता है। इस सिस्टम में बहुत सी चीज़ें शामिल होती हैं। सबसे पहले इंजन के ऊपर ऑयल कैप होती है, डिप स्टिक जिससे हम ऑयल चेक करते हैं, ऑयल फिल्टर जो हम ऑयल चेंज के दौरान लगाते हैं। ऑयल लेवल हमेशा मिनी और मैक्स के बीच होना चाहिए। अगला जो पार्ट है वो है कूलिंग सिस्टम। इंजन का टेम्परेचर कंट्रोल करना कूलिंग सिस्टम का काम होता है। कूलिंग सिस्टम में रेडिएटर आता है, कूलेंट टैंक आता है, रेडिएटर फैन और थर्मोस्टेट भी शामिल होते हैं। अगर कूलेंट कम हो तो इंजन ओवर हीट हो सकता है। इसमें जो फोर पॉइंट है वो है एयर इनटेक सिस्टम। इंजन को चलने के लिए साफ़ हवा बहुत ज़रूरी होती है। इसमें जो चीज़ें शामिल होती हैं एयर देने के लिए वो एयर फ़िल्टर, इनटेक पाइप, थ्रॉटल बॉडी, गंदा एयर फ़िल्टर एवरेज और पावर दोनों काम करता है। इसमें अगला जो नंबर 5 पॉइंट है वो है फ्यूल सिस्टम। फ्यूल सिस्टम का काम इंजन तक सही अमाउंट में फ्यूल पहुंचाना होता है। इसमें जो चीज़ें शामिल होती हैं वो होती हैं फ्यूल इंजेक्टर्स, फ्यूल रेल और फ्यूल पाइप्स। फ्यूल इंजेक्टर गंदा हो इंजन रफ चलने लगता है। उसके बाद एक मेन पॉइंट और है वो है इलेक्ट्रिकल सिस्टम। मॉडर्न कार बिना इलेक्ट्रिसिटी के चल ही नहीं सकती। इसमें जो पार्ट्स शामिल होते हैं वो है बैटरी, अल्टरनेटर, फ्यूज़ एंड रिलेज। वीक बैटरी से स्टार्टिंग और सेंसर दोनों डिस्टर्ब होते हैं। बोनट के अंदर एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है वो है बेल्ट एंड पुलीज होती हैं। ये रबर बेल्ट्स इंजन के बहुत से सिस्टम चलाती हैं जैसा कि अल्टरनेटर, एसी कंप्रेसर, वाटर पंप। क्रैंक वाली बिल्ट कभी भी टूट सकती है। इसमें नंबर 8 पॉइंट जो है वो है सेंसर। आजकल की गाड़ी सेंसर बेस्ड होती है जिसमें कॉमन जो सेंसर हैं वो है ऑक्सीजन सेंसर, मॉफ सेंसर, नॉक सेंसर और टेम्परेचर सेंसर। सेंसर का इशू हो तो इंजन लाइट आ जाती है। इंजन एक सिस्टम है, सिर्फ एक मशीन नहीं। हर पार्ट अपना काम सही करे तो गाड़ी स्मूथ, पावरफुल और रिलायबल रहती है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी गाड़ी को अच्छी तरीके से समझ सकें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।